हेलो गाइस, हेल्पिंग नेचर के लोग आपको भी बहुत पसंद होंगे। पर जब ये नेचर यूट्यूब पर आता है तब क्या रे भिख मंगिया। खड़ी हो जा, वो तेरा बच्चा लेके जा रहा है। अरे उठ जा, पेमेंट भी मिल गई इसको उठाने की। क्या कर रहा है बे? अच्छा, प्रोडक्ट से जा रहा है। ठीक है। हाँ, ये कैमरामैन जो हिल रहा है अभी तो मुंह के सामने भी आ गया। नहीं दिखता तो नहीं है, ढूंढ रही है बेचारी। कट कट कट, ये झूला उठा लो और ये अपने फ्रूट उठा लो। फिर मनोरंजन बैंक के पैसे अभी। अरे बाप रे, ये तो धोती खोल रहा है।